नंबर 11 तिरुपति एंटरप्राइजेज में एक्सरसाइज नंबर 2 या 3 व्हेन माय लव स्वेयर्स दैट शी इज मेड। रेडी सभी, स्टार्ट।
2 मिनट शेष है मात्र। तो 1 मिनट हो रहा है। हाँ जी, ध्यान से सुन लेना सभी, कोई बातें मत करना, सुन लेना पहले। 47.1 97.2 की एक्यूरेसी, 50.2 95.9 की एक्यूरेसी, 38.2 92.5 की एक्यूरेसी, 42.6 96.8 की एक्यूरेसी। क्या वजह तो लाइन मिस हो गई। 45.1 93.3 की एक्यूरेसी, 51.2 93.6 की एक्यूरेसी, 44.3 90.2 की एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई क्या? नीचे निकालो। लाइन तो नहीं हुई मिस, वर्ड ही गलत हुए हैं। चम्बालीस 93.7 की एक्यूरेसी, 45.2 92.6 की एक्यूरेसी। कल से अच्छा सुधार हुआ है। लाइन रह गई, लास्ट वाली रह गई, फिर भी 43.3 87.7 की एक्यूरेसी आई है। 37.9 88.9 की एक्यूरेसी, 48.7 99 की एक्यूरेसी, 99% एक्यूरेसी। 46.7 97.8 की एक्यूरेसी, 40.1 87.4 की एक्यूरेसी। नीचे निकालिए, एक्यूरेसी तो अच्छी आती है आपकी। दूसरा पेज में दोबारा ही लिखने लग गए। हाँ, तभी ये देखो 1.5-2 लाइन लिख प्लस हो गई ना। 41.7 93.4 की एक्यूरेसी। लाइन मिस हो गई। हाँ जी, आपकी 45 99.2 की एक्यूरेसी। बहुत बढ़िया। गलती हो गया पर मैं क्या रहा? गलती हो गई। लाइन मिस हो गई क्या? लाइन मिस ना होगी, गलती गलती जल्दी हैं ज़्यादा, नहीं तो कल तो 48 रही थी। आपकी भी सेम, फिर भी अच्छी है ये। देख लो, आपको पीछे छोड़ने लग गए हैं। मेहनत ये होती है। मुजर विदाउट बैग स्पेस 36.9 86.5 की एक्यूरेसी। फर्स्ट नंबर पे पंकज, कितनी आई? 51.2। 2 नंबर पे दीपक 50.2। 3 नंबर पे
सानिया कितने आई थी? 49 आई थी क्या किसी की? 49, 48, 3 नंबर पे सानिया। एक बार पंकज के लिए एक बार सभी जोरदार तालियां बजा दो।